जय जगन्नाथ भाई मैंने कौन तुम जान तुम जदि गोटे हाई स्पीड ट्रेन पाखे छिड़ा सी तार एयर फोर्स द्वारा ही सी तुमको तले पकईदब। यहाँ केमी हुए या कारण हूँ गोटे हाई स्पीड ट्रेन टा से बहुत स्पीड जाए से तार निज चारिपटे गोटे इनविजिबल तरंग सृष्टि करता जितेबले से ट्रेन आगू आगू जाए से से तरंग गुड़ा एयर सह पछकू फेरी था। फोर्स टा एत स्ट्रंग थाए जे तुम जब पाखे आसी छिड़ा हम ताले से तुमको तलू पकईदब। तलू पड़ा तुम तलू खसी खसी आसी पटरे पड़ो एवं तमे मरिब।